देखो, जब ये डॉक्टर इस मरीज का पेट चेक कर रहा होता है कि तभी मशीन के जरिए उसके पेट में एक बच्चा दिखाई देता है। तब डॉक्टर मरीज से कहता है, मुबारक हो भाई साहब, आप माँ बनने वाले हैं। तब ये मरीज कहता है, क्या बकवास कर रहे हो डॉक्टर, माँ तो लड़कियां बनती हैं और मैं तो मर्द हूँ। तब डॉक्टर कहता है, अबे साले, मैं झूठ नहीं बोल रहा, तू खुद ही इस मशीन में देख ले। तब ये मरीज मशीन में देख के डर जाता है और कहता है, डॉक्टर साहब कुछ भी करके इसे बाहर निकालो, वरना मैं किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं रहूंगा। तब ये चुपके से इस मरीज के बाप को फोन करके उसे भी अस्पताल में बुला लेता है। फिर थोड़ी देर बाद वहाँ पर मरीज का बाप आ जाता। तब ये डॉक्टर इससे कहता है, अरे वाह भाई साहब, क्या बेटा पैदा किया है आपने जो बच्चे देता है। फिर ये जल्दी से अंदर आकर अपने लड़के से कहता है, ये सब क्या सुन रहा हूँ मैं, तूने तो मेरी नाक ही कटवा दी। तब ये कहता है, पापा मेरी इसमें कोई गलती नहीं है। तब इसका बाप डॉक्टर से कहता है, अबे कहीं तेरी मशीन में ही तो कोई खराबी नहीं है। तब डॉक्टर कहता है, जनाब मशीन तो एकदम सही चल रही है, लेकिन फिर भी आपकी तसल्ली के लिए मैं दोबारा से चेक कर लेता हूँ। फिर आगे जो हुआ वो देखने से पहले इस प्यारी फोटो को लाइक, लेकिन इस बार मशीन में ही खराबी निकलती है और ये दोनों फर्जी डॉक्टर जमकर कूटे जाते हैं।